दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हाँ सरफराज से दूसरे पे यूट्यूब चैनल SK प्रोटेक्शन ब्लॉग। सारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। तो फिर आज मौसम बहुत खूबसूरत बना हुआ है। मक्की की फसल खुशहाल थी हुई है। बारिश वाला मौसम बना हुआ है। कल बारिश आई है इतना अच्छी खासी। हम बार दरिया वेंदे पे दरिया चनाब से मैंने दरिया देते हैं कि दरिया के पानी कितनी तादाद के मौजूद है। सारी वीडियो के नाल जुड़े रहे। सारी वीडियो को एंड आखिर तो नहीं जरूर देख सो। बार सामने मक्की दे विच बाग वगैरह आए हुए हैं। मक्की दे विचों सुंडियां वगैरह जड़ियां वो चुन के खावें। और एक खाला है, खाले दे विच बारिश का पानी खड़ा होया है। अभी बार बारिश दे आवन दे नाल मक्की और दरख्त वगैरह दूसरियां दे पौधे बहुत ज़्यादा खुशनुमा थे खड़न। बारिश दे आवन नाल साढ़े गाँव देहात की खूबसूरती दे विच इजाफा थे, क्योंकि पौधे वगैरह दे उत्ते कोई मिट्टी धूड़ या कोई शय भी होंदी है। बारिश दे आवन नाल धुप वेंदी है और चमक वध वेंदी है। सामने दरिया चनाब है। दरिया चनाब से बिल्कुल करीब आए बदे हैं और मैंने दरिया चनाब की सूरत हाल देते हैं कि पानी कितना है पिया। सामने थोड़ा को दरिया नज़र आता पिया हो सी जितना कहने लइयां वगैरह दे पौधे खड़न। दरिया चनाब उन्हें दरिया चनाब से पहुँच मैंने और लाइफ थोड़ा को दिखे नहीं है दरिया चनाब का पानी। बार ये बोर है सारा मक्की वगैरह को पानी असा ही लेंदे हाथ से पहले, लेकिन हम काफ़ी अरसे तो ना दरिया तो लेंदे होने सुरका और पानी दरिया का लेंदे होने मक्की वगैरह। काफ़ी जहाड़ा तो बंद पे थी। बार दरिया के बिल्कुल करीब पहुँचा है। ये दरिया है दरिया चनाब। कल की निस्बत अज दरिया के पानी ज़्यादा है। पानी की सतह जड़ा है ये बुलंद थी पई है। ये जड़ी जगह तो दरिया चनाब थोक दिखेंदे पे हैं जिला मुजफ्फरगढ़ दे एरिया दे विच असन थोक दिखेंदे पे हैं दरिया चनाब। पानी की सतह बुलंद थी पई है दरिया दे विच और किनारे कोल अजा पानी 3 तो 4 फुट गहरा है। मतलब अगर दरिया चनाब 3 तो 4 फुट मजीद उत्ते आंदे वाल सिरा सिलाब आवे सी ता अगर 3-4 फुट तो उत्ते कम ही आंदे ता वाला सिलाब आवन का कोई खतरा कै नहीं। फिलहाल जड़ी दरिया चनाब की सूरत हाल जिमें सुनते खड़े हैं पिछों हैड त्रिमू के उत्ते जड़ी पानी की तादाद वधी है। अगर इतना पानी की तादाद है तो इन तादाद के नाल सिलाब आवन का कोई खतरा कै नहीं। दरिया चनाब उमें वैसे फुल भरिया हुए पानी किनारे को पानी तकरीबन 3 तो 4 फुट गहरा है, लेकिन उम्मीद है जो दरिया चनाब का सिलाब का कोई खतरा कोई नहीं।